स्टार वॉर्स प्राणियों की क्रूर दुनिया में एक अद्भुत यात्रा की शुरुआत में आपका स्वागत है। आज हम रीक राहिनो जैसे गिरगिट रहस्य का पर्दाफाश करते हैं। आप पूछते हैं कि यह अजीबोगरीब प्रजाति क्या है। रीक को देखें, जो यूरेशिया के चट्टानी घास के मैदानों से है। रीक, जिसमें 3 शक्तिशाली सींग और कठिन छाल होती है, जियोनोसिस के योद्धा अखाड़े में एक पसंदीदा थी। रीक अपरिहार्य शक्ति और भड़काऊ आक्रोश का प्रतीक था, जो अखाड़े के रक्तरंजित नृत्य में एक प्रतीकात्मक चरित्र था।